हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है देसी सोनाली फार्मिंग में। आज है डे 8। कल हमने वैक्सीनेशन किया था और सब बच्चे एकदम ओके है। देखो आप कितने हेल्दी है, जीरो मोर्टेलिटी है, एक भी बच्चा मरा नहीं है। और आज हम सिर्फ इसको प्लेन वाटर देंगे, कुछ भी एक भी दवाई नहीं देंगे। वैक्सीनेशन से एक दिन पहले एक दिन बाद में इसको कुछ भी दवाई देने की नहीं। देखो एकदम बच्चा एकदम एक्टिव है। फ्रेंड्स, आप मेरा सब वीडियो देखो, आपको सब मालूम पड़ जाएगा बच्चा कैसे बड़ा करने का, कैसे नहीं। मैंने सब वीडियो में दिखाया है कौन सी दवाई कौन से टाइम पे देने की, पानी में कौन सी देने की, डोज कौन सा देने का, वैक्सीनेशन कौन सा करने का। मेरे एक भी बच्चे की मोर्टेलिटी नहीं हुई, सिर्फ एक बच्चा मोर्टेलिटी में हुआ है। तो गाइस आप सपोर्ट करो, व्यूज़ नहीं आ रहा है।